हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आप लोगों के सामने लेकर आए हैं मैकबेरी कफ सिरप, जो कि खांसी के लिए सबसे अच्छी बेहतरीन सिरप मानी जाती है। इस सिरप का इस्तेमाल अगर आपको सूखी खांसी आती हो या खांसी के साथ बलगम आता हो या एलर्जी की वजह से खांसी आती हो या गले में खराश हो, तब उस कंडीशन में मैकबेरी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे अच्छी बात ये शुगर फ्री में आती है। ये सिरप शुगर का पेशेंट भी इस सिरप को इस्तेमाल कर सकता है। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।